Hello and welcome to the Blind Tech Gautam Prajapati YouTube channel. If you are a new viewers, please subscribe the channel and press the bell icon to all for latest technology videos. If you like this video, like it, share it, and if you have any question regarding technology, you can ask me in comment section. Thank you. हम एक और नए वीडियो के साथ जिसमें आज हम बात करेंगे एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में जिसकी मदद से आप अलार्म, कॉन्टैक्ट और नोटिफिकेशन में बहुत ही अच्छे टोन सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन बहुत ही अच्छा है, एक्सेसिबल है। सो फ्रेंड्स, एप्लीकेशन का क्या नाम है और कैसे ये हमारे फ़ोन में काम करता है, इसके बारे में वीडियो में आगे पता चलने वाला है, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो, क्योंकि ऐसी ही नई और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आपको इस चैनल पर हमेशा मिलती रहेगी। और ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना, और आपके अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना। सो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त गौतम प्रजापति। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। सो फ्रेंड्स, ज़्यादा देर न करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Tutorial start now. सो गाइज, एप्लीकेशन का नाम है टेक्स्ट मैसेज साउंड्स। एप्लीकेशन आपको कहां से डाउनलोड करना है वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये जो एप्लीकेशन है वो बिना इंटरनेट भी चलता है, मतलब कि आपके फ़ोन का मोबाइल डेटा अगर ऑफ है फिर भी ये एप्लीकेशन वर्क करता है। और मैं रिकमेंडेड भी यही करूँगा कि आप आपके फ़ोन का मोबाइल डेटा ऑफ करके ही इस एप्लीकेशन को चलाएं, क्योंकि उसमें एड्स बहुत ही आते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये है एप्लीकेशन टेक्स्ट मैसेज साउंड्स। तो इस पर क्लिक करके मैं ओपन कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स, हमारा ये एप्लीकेशन अब ओपन हो चुका है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जब भी आप फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो आपसे नोटिफिकेशन की परमिशन मांगी जाएगी, तो इस परमिशन को अलाउ कर देना है। तो अब आगे चलते हैं। टेक्स्ट मैसेज साउंड एप्लीकेशन का नाम है। हेल्प ले सकते हैं आप यहाँ से। 357 मैग्नम। और इस एप्लीकेशन में 357 टोन्स है जो आप मतलब कि रिंगटोन, अलार्म, कॉन्टैक्ट और नोटिफिकेशन में सेट कर सकते हैं। तो अब यहाँ से आगे जाएंगे तो टोन्स आने शुरू हो जाएंगे। अलार्म है, अलर्ट है, अपलॉज है, आर्केड अलार्म है, एरो है, अटेंशन, बेबी क्राइंग, बैंग, बैंगिंग, बैंकरप्ट, बेंडिंग। तो बहुत सारे टोटल 357 टोन्स है। तो आप किसी भी टोन्स को मतलब कि सेट कर सकते हैं और प्ले भी कर सकते हैं। तो हम ये ब्रेकिंग ग्लास जो है उसे प्ले करके देखते हैं। तो मतलब कि जिस टोन्स को आपको प्ले करना है और सेट करना है, सिंपली इस पर आपको डबल टैप करना है। तो यहाँ से प्ले कर सकते हैं। तो ये प्ले हुआ और फिर एक बार लेफ्ट टू राइट स्वाइप करेंगे तो एक्सेप्ट आएगा। तो एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे तो 4 ऑप्शन आ जाएंगे आपके सामने। सेट एज कॉलिंग, मतलब सेट एज मतलब किस मतलब आपको अलार्म में सेट करना है, कॉन्टैक्ट में सेट करना है, नोटिफिकेशन में सेट करना है या रिंगटोन में सेट करना है। ये 4 ऑप्शन है। रिंगटोन है, कॉन्टैक्ट, नोटिफिकेशन, अलार्म। तो इन चारों में से किसी भी मतलब जगह आप सेट कर सकते हैं। ये रिंगटोन में भी कर सकते हैं, नोटिफिकेशन में भी कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट, पर्सनल कॉन्टैक्ट में भी कर सकते हैं किसी के एक कॉन्टैक्ट पर, और नोटिफिकेशन में भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बस आज के वीडियो में इतना ही। बहुत मतलब कि अच्छे साउंड्स है, अच्छे टोन्स है इसमें। तो एप्लीकेशन को यूज़ करना, एक्सप्लोर करके देखेंगे तो आपको मतलब बहुत ही मज़ा आएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, आपको इस एप्लीकेशन को कहाँ से डाउनलोड करना है ये बता देता हूँ। तो ये एप्लीकेशन आपको इजीली प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। प्ले स्टोर पर आपको सर्च करना है टेक्स्ट मैसेज साउंड्स, तो ऐसा सर्च करना है। लेकिन प्ले स्टोर पर
इसी नाम से बहुत सारे ऐप्स आपको मिलेंगे, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देता हूँ, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो नीचे कमेंट करके बताना, और एप्लीकेशन कैसा लगा ये भी कमेंट करके बताना। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।